अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब यूट्यूब चैनल देते पे मैं बशीर अहमद कर लूँ। जनाब आज ये चेक करिए, हर बार कहते थे कि बशीर अहमद एक फार्म पे खड़ा है, माशाल्लाह चेक करिए एक बहुत बड़े फार्म पे पहुंच गए हैं, तकरीबन 30-40 किलोमीटर सफ़र करके। तो मैं ये इसलिए बाहर आके दिखा रहा था कि आपको पता चले कि कौन कौन सी बकरियां हैं, और वीडियो एक बनाऊंगा। ये 2 बंदे फार्म के अंदर पहुंच चुके हैं। हर बकरी बच्चा या ब्रीडर कोई चीज़ फार सेल करेंगे तो इनके बारे में पहले मैं ये बाहर बच्चे खड़े हैं। पहले एक प्यारी सी बच्ची डीडीपी की नज़र आ रही है। ये विजय सो असलम भाई होते हुए एक सिल्वर कलर, ठीक है। अगर ये एक वीडियो बना रहे हैं सिर्फ एक, ठीक है, तसल्ले के साथ जिस बकरी आपको पसंद आए, माशाल्लाह जहां मुझे शौक था, लोग शौक रखने वाले थे, सिल्वर कलर वाली काफी बकरियां नजर आ रही हैं, पट्टे नजर आ रही हैं, बकरियां नजर आ रही हैं। अभी कैमरा इधर नहीं फेरता, आपको पहले ये चेक कर सकते हो। ये देखो हसीन जानवर जबरदस्त, माशाल्लाह डीडीपी दायरा दीन पनाह सींग देखिए माशाल्लाह जबरदस्त है। और ये बच्ची पसंद करिए, ऐसा इसलिए दिखा रहा हूँ, वीडियो एक बननी है, ठीक है। आपने शॉर्ट स्क्रीन लगाने के लिए आपको टाइम और वक्फा मिलेगा। असलम भाई अगर चलो गबड़ा खा रहा बंदे, माशाल्लाह बकरियां पसंद करिए, दूध वालियां। ये गबड़ है, ये डंडे कितना है? माशाल्लाह कितना बारह, कितना तकरीबन तीसरा बारह गब्बन बकरी। ये चेक करिए, शॉर्ट स्क्रीन लगाई है माशाल्लाह। और बकरियां दिखा रहे हैं, ये देखिए फार्म है, बहुत बड़ा फार्म है, सिल्वर कलर वाली। तो बहुत बकरियां शौक रखने वाले जितना लो मिल सकती है माशाल्लाह। ये देखे, हाँ ये तो मसला नहीं, फार सेल हो सकती क्योंकि सफर नहीं कर सकती। अगली बात जो 20 दिन निकाले वो दिखाओ। ये 20 दिन लिए। अच्छा, तो माशाल्लाह ये पट भी चेक करिए। और कोई गब्बन, हाँ ब्रीडर माशाल्लाह। पहले ये चेक करिए, इनमें से बकरी और बच्चा लो तो पहले मैं उसकी वीडियो बनाने से पहले ब्रीडर की वीडियो बनाता हूँ माशाल्लाह। ये जबरदस्त ब्रीडर है, जबरदस्त। खड़ा करो यार, असल चीज ये होती है माशाल्लाह। ये है ब्रीडर, हाँ जी ये चीज है। ये है डीडीपी दायरा दीन पनाह माशाल्लाह। गब्बन बकरियां, दूध वाली बकरियां। फार्म का विजिट करिए, असलम भाई सामने हैं। ये चेक करिए, न्यू फार्म पे आ गए माशाल्लाह। तो और कोई चीज दिखाता है, वीडियो सिर्फ एक बनानी है मैंने। हाँ ये कहनी सिल्वर सा लाहौर, हाँ तो बिल्कुल पसंद, ये पसंद काफी कर रहे हैं ना लोग। तो ये शॉर्ट थी मेरे पास माशाल्लाह। ये डीडीपी दायरा दीन पनाह माशाल्लाह जबरदस्त माशाल्लाह। ये बनाइए यार, ये देखिए ब्रीडर दिखाओ जी। हाँ ब्रीडर माशाल्लाह। ये ब्रीडर चेक करिए माशाल्लाह, माशाल्लाह जबरदस्त ब्रीडर है माशाल्लाह। मेरे पीछे आ रहा है, इस कलर का कोई लेना चाहे ले सकता है। और ब्रीडर दिखाओ, काफी ब्रीडर फार सेल होने वाले हैं। काला एक काला, हाँ ठीक है, काला माशाल्लाह। ये जबरदस्त, ये बकरा इस फार्म पे आ गए। अगर सफर किया है तो जानवर भी मिल गया है, हाँ बिल्कुल। असलम भाई सामने है माशाल्लाह। ये देखिए ब्रीडर 2 हैं आपके पास फार से, 3 तीसरा तो नहीं दिखाया। अच्छा वो बड़ा बकरा, ठीक है।